व्यापारी मनसुख एक दिन एक मध्य वर्गी गरीब व्यक्ति गुरु जी देमुख मौजूद होकर निम्रता भरी प्रार्थना कर लगा कि मेरी धी का विह निश्चित होया है पर उसके कोल धीन विदा करने लिये कुछ भी नहीं अत हूँ मेरी लाज तो हाथ विच है मैं बहुत दूरों तीन तो उदारता की चर्चा सुन के आया हाँ आस है तुसी मैं निराश नहीं लौटाओगे ये सुन के गुरु जी ने उसनू मोदी खाने वालों हर प्रकार की रसद देकर सहायता कर दिखती ਪਰ ਉਹ ਕੁਝ ਇੱਕ ਅਜੇ ਹੀ ਸਮਗਰੀ ਵਿਚਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜੋ ਕਿ ਕੁੜੀ ਦੇ ਦਹੇਜ ਵਿੱਚ ਝਟਾਨੀ ਸੀ ਜੋ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਨਗਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਸਕਦੀ ਸੀ ਅਤ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਈ ਪਗੀਰਤ ਨੂੰ ਲਾਹੌਰ ਨਗਰ ਭੇਜਿਆ ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਵਪਾਰੀ ਮਨੁਸੁਖ ਦੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਉਸ ਵੱਲੋਂ ਲੋੜ ਅਨੁਸਾਰ ਕੱਪੜੇ ਗਹਿਣੇ ਖਰੀਦ ਲਏ ਪਰ ਰਾਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਉੱਥੇ ਹੀ ਮਨੁਸੁਖ ਦੇ ਇੱਥੇ ਰੁਕ ਗਏ शाम के समा पाई भगीरथ जी ने श्री गुरु नानक जी दे दर्शाए रस्ते दे अनुसार बिना कर्म कांड प्रभु भजन किया गुरु जी की बाणी गा के आराधना की इस सब वेख के मनसुख में बहुत हैरानी हुई और वह कोतूहलवस पाई भगीरथ जी वालों पुछ लगे तुसी। जो बाणी पढ़ी है वह किस महापुरख की है बहुत पूर्ण भाव और हिरदा छूह वाली है इस दे जवाब पाई भगीरथ जी ने दस्या यह मेरे गुरु जी की बाणी है जो कि सुल्तानपुर लोधी सरकारी कर्मचारी के रूप में खाने के अधिकारी हैं उन्होंने इस गरीब व्यक्ति की कन्या के विह हेतु दहेज सब सामग्री तो हाथों खरीदवाण वास्ते भेजा है ये सब भाई मनसुख ने अपने हिरदा वसी शंका दसते हुए कहा मैं अज तक जो जाने और वेख्या है ती उस सब के विपरीत दस रहे हैं मेरे अनुभवता बहुत कौड़े क्योंकि मैं अज तक जिन्हें भी व्यक्ति धर्म करम करने वाले वेखे उन्होंने कोई भी अपनी उपजीविका आप कमाऊदा नहीं वेख्या सगों वह करम कांडी ज्यादा और धर्मी घट होंगे तद भाई भगीरथ जी ने कहा तुम ठीक कह रहे हो पर इस मनुख